हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आई एम प्रियांशु गेमिंग। तो गाइस, आज मैं कुछ टॉप ट्रेन सिमुलेटर गेम के बारे में कुछ बोलूँगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला गेम आता है इंडियन ट्रेन सिमुलेटर हाइपर इंट्यूटिव का 134 MB को देखने को मिल जाएगा और इसमें डेमो रूट आ चुका है। मैं इसका मैं ये खेलूँगा नेक्स्ट वीक। और दूसरा आता है सिटी ट्रेन ड्राइवर सिमुलेटर 2021 न्यू ट्रेन गेम्स। ये बहुत ही अच्छा गेम है। तो इसका हाई ग्राफिक्स की बात करूँ तो ये बहुत अच्छा है और ये आपको 40 MB को देखने को मिल जाएगा। और तीसरा आता है इंडियन ट्रेन सिमुलेटर 2018 फ्री बेटा और ये आपको 171 MB को देखने को मिल जाएगा। ये बहुत ही अच्छा गेम है, आप डाउनलोड कर लो। चौथा आता है ट्रेन सिम। ये आपको 104 MB को देखने को मिल जाएगा। इसमें WDM 3D और ICA ब्लू और बहुत बढ़िया बढ़िया ट्रेन एडिट हुआ है, अब जाकर डाउनलोड कर लो। 5 नंबर आता है इंडियन ट्रेन ट्रैवलर। तो ये जब इंडियन ट्रेन सिमुलेटर जो खेला था ना, उस पर उसका डबल किया इंडियन ट्रेन ट्रैवलर। ये हाइब्रिड का है। ये आपको 75 MB को देखने को मिल जाएगा। और सिक्स्थ है ट्रेन ड्राइवर 15। ये आपको 48 MB को देखने को मिल जाएगा। तो ये बहुत ही अच्छा ग्राफिक्स है, ठीक है। और सेवेंथ आता है इंडियन लोकल ट्रेन सिमुलेटर। ये आपको हाइब्रिड का ये आपको 68 MB को देखने को मिल जाएगा। और सेवन आता है इंडियन लोको पायलट हेवी वर्क्स ट्रेन सिमुलेटर। ये आपको 94 MB को देखने को मिल जाएगा। ये बहुत ही अच्छा गेम है। और 9 नंबर 9 आता है क्लासिक ट्रेन सिमुलेटर। ये हाइब्रिड का है, 75 MB को देखने को मिल जाएगा, अब जाकर डाउनलोड कर लो। और लास्ट आता है लिबरी ट्रेन से। तो ये आपको 99 MB को देखने को मिल जाए। तो ये मैं खेला था और क्या बोलूँ, ये थी आज की वीडियो। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को भी दबा दो। तो आज के लिए वीडियो इतना ही, टाटा।